तो भाई मैं बोल रहा था कि ये वाटरफॉल मतलब उतना नहीं है, इतना नहीं है, बट अच्छा है यार। दिस इज नाइस। एंड यहाँ पर कुछ, अबे मैं बात कर रहा हूँ भाई, ज़रूरी वाटरफॉल वो खराब हो जाएगा वीडियोस में, दोबारा वो डाल नहीं सकते ऑडियो यार। सो वी हैव फाइनली रीच्ड द ट्राइबर्ग waterfall. Today my friend has seen a lot of waterfall and lot of kudiyan. So I am assuming in the day it will be waterfall, in the night it will be nightfall. एडिट कर देंगे साले, तेरा एडिट ही करना पड़ेगा। मैं क्या मिठा मिठा पई जावे मी सज्जना, लेना की ते देना की सज्जना। सो भाई हम निकल पड़े हैं सुंदर सी सड़क पे, यूरोप में, जर्मनी में, ब्लैक फॉरेस्ट की तरफ। ब्लैक फॉरेस्ट क्या काला है क्या मतलब? वी आर गोइंग टू ब्लैक फॉरेस्ट एंड सबसे बड़ा जो वाटरफॉल है जर्मनी का, जो ज़्यादा नहीं 160 मीटर वाला है भाई। ऐसा प्रोग्राम होना चाहिए कि महीने तक घूमते ही जा रहे हैं, रुक ही नहीं रहे। वही तो मैं सोच रहा हूँ, तू ऐसा जवाब कैसे दे रहा है? हाउ ब्यूटीफुल इट इज। यहाँ पर पहाड़ है, पहाड़ों के बीच में यहाँ पर सामने घर है, घरों के बीच में से जाती हुई सड़क, सड़क के ऊपर खड़े हुए बुड्ढे। यही रास्ता भाई आगे स्विट्जरलैंड जाता है। ये रास्ता स्विट्जरलैंड नहीं जाता, ये भी तो यहाँ से भी तो जाता है। इट्स लाइक वी आर ऑलमोस्ट है। वो तो यहाँ से रास्ता निकलेगा, इंडिया का भी जाता है, वो थोड़ी बात है। बट ऑलमोस्ट वी आर ऑलमोस्ट देयर। So the area, this area is called Black Forest and we are going to Triberg waterfalls. और ट्राइबर्ग एक छोटा सा गांव भी है, और मैंने कहीं गूगल में पढ़ा था कि ट्राइबर्ग के बारे में लिखा था कि इट्स लाइक वन ऑफ द मोस्ट सीनिक प्लेसेस इन जर्मनी। तो हमने कहा ज़रा देख लेते हैं भाई, वीकेंड है। तो पाजी ने गाड़ी उठाई और हमें घुमाई। एवरीवेयर देयर आर लॉट ऑफ विंड मिल्स एंड हर घर पे सोलर पैनल्स होते हैं। क्या है पवन? पवन क्या है? पवन चक्कियाँ। पवन चक्कियाँ इन्हीं से बिजली बनाई जा रही है। पवन चक्कियाँ हैं? पवन क्या है? और अब हम जाने वाले हैं बिकॉज पवन क्या है? पवन अब 4-5 घंटे हो गए निकले हुए। हम निकले थे फ्रैंकफर्ट के पास, एक स्मॉल टाउन है जहाँ पर गौरव रहता है, और अब हम ऑलमोस्ट साउथ ऑफ जर्मनी वेयर स्विट्जरलैंड स्टार्ट्स। नो साउथ ईस्ट ओके टुवर्ड्स फ्रांस और स्विट्जरलैंड। या तो अब हमें 4-5 घंटे हो गए गाड़ी में, तो अब हम थोड़ी भूख लग रही है। सो विल स्टॉप एट सम सुपरमार्केट। आए मेरा भूखा भी। और तो उसके बाद में हम जाएंगे वाटरफॉल में, जहाँ पे हम थोड़ा नहाएंगे वहाएंगे अगर पॉसिबल हुआ। नहाओगे? नहाओ तुम नहाओ, हम तो नहाएंगे, हमारी बॉडी ना दिखानी टुडे यू नो। वाओ, अरे डांग के सामान बोलो भोसड़ी के। एक तो चूतिया रिकॉर्डिंग हो रही है थी। I'm sorry, how do I know? I'm sorry. भोसड़ी के इसमें प्यार है, everybody will understand. बिल्कुल। ये क्या सामने? गुटाच? एडवेंचर ऑफ गिलाच। पता नहीं गुटाच क्या है, यहीं का छोटा लोकल गांव हुआ, इन्होंने बस जो बना दिया वो इसको हीरोबंदी। वाओ, काफे, सुंदर सुंदर कैफे हैं, कैफे में सर्व करती सुंदर सुंदर जनानियां हैं। बस सुंदर सुंदर जनानियों को देख करके खड़े होते, तुम्हारे सुंदर सुंदर तो नहीं है तुम ना पहुंच जाते हो। वो कौन सा कल देख रहे थे बेनीवाल, वही करने लग जाते हो। बड़ी आंखें हैं, बड़ी आंखें, बस बोला ही नहीं है तो अपने आप ही हमारे को बदनाम करने में लगे मेरे भाई। सो भाई हम फाइनली आ गए हैं ट्राइबर्ग में। ट्राइबर्ग वाटरफॉल हम जा रहे हैं। सो ट्राइबर्ग जो पूरा का पूरा स्टार्ट मतलब एक स्मॉल टाउन, यू नो व्हाटएवर। तो
तो वहाँ पर आ गए हैं। अब नाउ वी आर गोइंग टू ट्राइबर्ग वाटरफॉल। ट्राइबर्ग वाटरफॉल पहुँचने के लिए हम गाड़ी कहीं पार्क करेंगे और 1 किलोमीटर के करीब आई थिंक हमें उतराई करनी है पैदल पहाड़ों में, और फिर हम वहाँ पहुँचेंगे। और ये कितना सुंदर है यार, मतलब ये कितना सुंदर है, मतलब आई एम शॉर्ट ऑन वर्ड्स टू डिस्क्राइब दिस। इन भाई साहब को धन्यवाद, गाड़ी चलाकर हमें ये जगह दिखाने लाए। डांगते शून बोलो थाले, डांगते शून। इनको ना सामने से ये गाड़ी आ रही है, कौन सी है ये? पौरसा। उसके पास पौरसा, हमारे पास पौछा। अगर इसे मैं शूट न करूं तो भाई ये बेईमानी होगी। धीरे धीरे पहाड़ों में ऊपर चढ़ते जा रहे हैं। हमारा सिर्फ अब 1 किलोमीटर रह गया है। जो पॉइंट है जहाँ से हमें डिसेंड करना है, मतलब पैदल, वो सिर्फ 1 किलोमीटर रह गया, ऑलमोस्ट है, मतलब ट्राइबर्ग वाटरफॉल के लिए। तो फाइनली वी हैव रीच्ड द डिसेंट ऑफ वाटरफॉल। छोटा मोटा है पर कह रहे हैं सबसे बड़ा वाटरफॉल है जर्मनी का। यहाँ का है ना, यहाँ का सबसे बड़ा पहाड़ हमारा, यहाँ का सबसे छोटा। अच्छा छोड़ा हो गया। रियली ब्यूटीफुल भाई, बहुत दिनों के बाद बहुत सुंदर सी जगह देखी है, बहुत सही। अभी गौरव वहाँ पे जाएगा नहाने के लिए। हाँ, क्योंकि हम लोग नहाए नहीं है तो हम प्लान कर रहे हैं कि भाई वहाँ पे जाके हम नहाएं। नहीं, मेरे कच्चे बहुत गंदे हैं, मैं सोच रहा हूँ धो के आऊँगा वहाँ पे। हाँ, कच्चे भी आप धोने हैं, सही गल है। आई एम रियली सॉरी, मुझे लगा था, मैं ऊपर था तो मुझे लगा वाटरफॉल उतना बड़ा नहीं है, बट वाटरफॉल अमेजिंग है यार। ये वाकई में जर्मनी का सबसे बड़ा वाटरफॉल हो सकता है ये, बिकॉज एक्चुअली इट इज़ डिवाइडेड इनटू पार्ट्स। कई बार क्या होता है कि वाटरफॉल जैसे मंसूरी में होता है कि भाई वो एक ही वाटरफॉल पूरा गिर रहा है, यहाँ पर देयर आर लॉट ऑफ पार्ट्स ऑफ द वाटरफॉल एंड इट्स रियली ब्यूटीफुल, बहुत ही बढ़िया है भाई। आय हाय मजे आ गए, आय हाय, आय हाय बल्ले शेरा, आय हाय मौज बहारा, आय हाय। बस हो गए, चुप। और भी कुत्ते खानी बचानी है।